Chapter 13, The Special Orders Room. Anna got home about 10 o'clock. She turned on the radio and listened to the news. The chairman of ICS was dead, and Mr. Wiseman was the new chairman. Anna didn't sleep that night. She was thinking about Dave Salatin and the special orders. What were they? What was Dave Salatin doing in that room on Saturday morning? She went to the shop. Dave said nothing to her. He was angry because Anna had not worked on Friday. He didn't ask about her day off, and Anna didn't tell him about it. Anna got home about 10 o'clock. Anna 10 baje ke kareeb ghar pahunchi. She turned on the radio. Usne radio on kiya and listened to the news aur news sunne lagi. The chairman of ICS was dead. जो chairman था ICS का वो मर चुका है. And the Mr. Wiseman was the new chairman. और Mr. Wiseman अब नए chairman बन चुके हैं. Anna didn't sleep that night. उस रात Anna सो नहीं सकी थी. He was thinking about Dave Salatin. वो देव के बारे में सोच रही थी. एंड द स्पेशल ऑर्डर्स, और स्पेशल ऑर्डर्स के बारे में सोच रही थी. व्हाट वर दे, वो स्पेशल ऑर्डर्स क्या थे. एंड व्हाट वाज देव सलटन डूइंग इन दैट रूम, और उस कमरे में क्या कर रहा था देव सलटन, या क्या करता था. On Saturday morning, हफ्ते की सुबह, she went to the shop, वो दुकान पर जाती है. Dev said nothing to her. Dev उसे कुछ नहीं कहता. He was angry because Anna had not worked on Friday. लेकिन वो गुस्से में था क्योंकि Anna ने जुम्मे वाले दिन काम नहीं किया था. He didn't ask about her day off. उसने, यानी देव ने आना से ये नहीं पूछा कि उसने छुट्टी किस लिए ली थी या छुट्टी क्यों की थी. एंड आना डिडन्ट टेल हिम अबाउट इट, और आना ने भी उसे नहीं बताया. यानी वो जो नोट छोड़ के गई थी, उसके बाद उस छुट्टी की बात दोबारा नहीं हुई. एट 11 o'clock, देव लेफ्ट द शॉप. He got in his car and drove off. Anna was alone. This was her chance. She went to the back of the shop and turned the handle of the lock door. But the special orders room was not locked. They had forgotten to lock it. Anna opened the door and went into the room. It was a small room, dark and hot. Anna turned on the light, but it was not very strong. She looked round the room. There was a small table, two old chairs, and a lot of boxes. That was all. Special orders? There was no order. There was no order. Books, no papers, no pencils. At 11 o'clock, 11 baje, Dev left the shop. Dev left the shop. Dev dukaan se chala gaya 11 baje. He got in his car. उस वो कार में बैठा
or drove off or chala kar kahin chala gaya. Anna was alone. Anna akeli thi. This was her chance. Yahi uska mauka tha. Yahi mauka tha uske paas. She went to the back of the shop. Wo dukaan ki pichli taraf jati hai. And turned the handle of the locked door. Aur wo jo lock hua hua darwaza hota hai. Yani lock, special orders room hamesha lock hota hai. To uska lock ghumati hai. But the special orders room was not locked. Lekin wo special order room jo tha, wo lock nahi tha. Dev had forgotten to lock it. Dev bhool chuka tha use band karna. Anna opened the door. Anna darwaza kholti hai. And went into the room. Aur us kamre ke andar chali jati hai. It was a small room. ये छोटा सा कमरा था. Dark, अंधेरा था. And hot, और गर्म था. Anna turn on the light. Anna light जलाती है. But it was not very strong. लेकिन जो light है वो ज़्यादा तेज नहीं है. मध्यम light है. She look round the room. वो इधर उधर कमरे में इधर उधर देखती है. There was a small table. एक छोटा सा मेज़ है. Two old chairs. दो छोटी सी दो कुर्सियां हैं. And a lot of boxes. और बहुत सारे डब्बे हैं. That was all. बस यही था उस कमरे में. Special orders. ये है वो कमरा special orders का जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा एक छोटी सी मेज है, दो कुर्सियां हैं और बस डब्बे हैं. देयर वॉज नो ऑर्डर बुक्स. वहाँ कोई ऑर्डर वाली किताब जिसमें ऑर्डर लिखते हैं, जिसमें चीज़ देते हैं तो वो खाता बनाते हैं, ऐसा कुछ नहीं था. नो पेपर्स. कोई भी पर्चा नहीं था. नो पेंसिल्स. कोई भी पेंसिलें नहीं थी. Anna walked round the table. It was difficult because there was a lot of boxes on the floor. Anna opened one of the boxes and looked inside. She found some old magazine, newspaper. Underneath, there was some dirty old clothes. But underneath the clothes, she discovered some money, lots of money, British money, French money, American, German. There was money from all over the world. Anna was amazed. She had never seen so much money before. She looked round again and found Mike Bailey's case. It was empty. Then she found Arthur Reisman's briefcase. That was empty too. Then Anna looked into a bigger box. Anna walked round the table. Anna ghoomti hai table ke kareeb. It was difficult. Bahut mushkil tha. Because there were a lot of boxes on the floor. Wahan par mushkil tha idhar udhar chalna. Kyunki wahan par bahut sare dabbe the farsh par. Anna opened one of the boxes and looked inside. Anna ek unme se un boxes me se ek box kholti hai aur uske andar dekhti hai. She found some old magazines. Use wahan par kuch purane magazine milte hain. And newspapers aur akhbar milte hain. Underneath
उसी के नीचे देयर वर सम डर्टी ओल्ड क्लोथ्स, और उसके नीचे जहाँ मैगजीन और न्यूज़पेपर होते हैं उसके नीचे बहुत गंदे गंदे कपड़े थे, या कपड़ों के टुकड़े थे या कपड़े थे। बट अंडरनीथ द क्लोथ्स, लेकिन उन कपड़ों के, उन गंदे कपड़ों के नीचे भी शी डिस्कवर, उसे मिलता है या उसे नज़र आता है या वो ढूंढ लेती है सम मनी, कुछ पैसे, लॉट्स ऑफ मनी, बहुत ज़्यादा पैसे, ब्रिटिश मनी, जिसमें ब्रिटिश मनी होती है, फ्रेंच मनी होती है, अमेरिकन, जर्मन, देयर वॉज फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड। कहने से मुराद ये है तमाम मुल्कों की, तमाम मुल्कों का पैसा वहाँ होता है, यानी जो अमेरिकन डॉलर हो गया, पाउंड्स हो गया, हर किस्म का पैसा वहाँ मौजूद होता है और बहुत सारा होता है। आना वॉज अमेज्ड, आना बहुत हैरान होती है, ये क्या चक्कर है, क्योंकि गांव की लड़की है, उसे इतनी, गांव के लोगों को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होते, बेवकूफ़ नहीं होते, लेकिन उनकी नॉलेज बहुत कम होती है। शी हैड नेवर सीन सो मच मनी बिफोर, उसने इससे पहले इतना पैसा कभी ना देखा था। शी लुक राउंड, वो इधर उधर कुछ तलाश करती है या देखती है, एंड फाउंड, और उसे मिल जाता है माइक बेली केस, जो माइक बेली का जो बैग था वो उसे मिल जाता है। इट वॉज एम्प्टी, और वो खाली था। देन शी फाउंड ऑथराइजमैन ब्रीफ केस, फिर उसे ऑथराइजमैन का भी ब्रीफ केस मिल जाता है जो वो यहाँ छोड़ कर गया था। डेट वॉज एम्प्टी टू, वो भी खाली था। देन आना लुक्ड इनटू अ बिगर बॉक्स, फिर आना एक बड़े से बॉक्स में देखती है, जो बहुत बड़ा बॉक्स है उसमें देखती है। Inside it were some dolls with broken arm and legs. One of the dolls was very beautiful, but it had a broken arm. Anna put it on the table. Then Anna found a book about football. Inside there were some pictures of footballers, but the pictures were all torn. Anna put the book on the table. Anna looked into the box again and found some little cars. Most of them are broken. She found a small model aeroplane. It was broken too. Anna put all these things on the table. What a strange collection. There was a money, the broken doll, the toy cars, the model aeroplane, and there was the football book with the torn pictures. उस बड़े बॉक्स को वो जब उस बड़े बॉक्स के अंदर झांकती है, इनसाइड उसके अंदर इट वर सम डॉल्स विद ब्रोकन आर्म्स एंड लेग्स, उस डब्बे में कुछ गुड़िया होती हैं, और हर गुड़िया या तो उसका हाथ टूटा होता है या पैर टूटा होता है। वन ऑफ द डॉल्स वॉज वेरी ब्यूटिफुल, उनमें से एक डॉल बहुत खूबसूरत होती है, बट लेकिन इट हैड अ ब्रोकन आर्म, लेकिन उसका हाथ टूटा हुआ होता है। आना पुट इट ऑन द टेबल, आना उसे टेबल पर रखती है। देन फिर आना फाउंड अ बुक अबाउट फुटबॉल, आना को एक किताब मिलती है या एक किताब नज़र आती है जो फुटबॉल के बारे में होती है, यानी फुटबॉल्स की पिक्चर्स होती हैं, उसका मैगजीन समझ लें। इनसाइड देयर वर सम पिक्चर्स ऑफ फुटबॉलर्स, उस मैगजीन में या उस बुक में कुछ फुटबॉलर्स यानी खिलाड़ी, जो फुटबॉल के खिलाड़ी होते हैं, उनकी तस्वीरें थी।
बट लेकिन हैरानी की बात यह है, द पिक्चर्स वर ऑल टॉर्न, वो तमाम पिक्चर्स फटी हुई थी। आना पुट द बुक ऑन द टेबल, आना वो किताब टेबल पर रख देती है। आना लुक्ड इन टू द बॉक्स अगेन, आना फिर दोबारा उस बड़े बॉक्स में झांकती है और देखती है। फाउंड सम लिटिल कार्स, और फिर उसे नज़र आते हैं बहुत छोटी छोटी गाड़ियाँ, यानी जैसे खिलौने वाली गाड़ियाँ होती ना, वो नज़र आती हैं। मोस्ट ऑफ देम वर ब्रोकन, उनमें से ज़्यादा टूटी हुई होती हैं या ख़राब होती हैं, यानी किसी का टायर टूटा हुआ, किसी का कुछ ऐसे, मतलब आधी टूटी हुई। शी फाउंड अ स्मॉल मॉडल एरोप्लेन, उसे एक छोटा सा खिलौने टाइप का प्लेन नज़र आता, एरोप्लेन। इट वॉज ब्रोकन टू, वो भी टूटा हुआ होता है। आना पुट ऑल दीज थिंग्स ऑन द टेबल, वो तमाम चीज़ें टेबल्स पर यानी मेज़ पर रख देती है। वॉट अ स्ट्रेंज कलेक्शन, कैसा अजीब कलेक्शन है। देयर वॉज द मनी, वहाँ पैसा है। द ब्रोकन डॉल, टूटी हुई गुड़िया है। द टॉय कार्स, टूटी हुई गाड़ियाँ हैं। द मॉडल एरोप्लेन, और एक एरोप्लेन है खिलौने वाला। एंड देयर वॉज अ फुटबॉल बुक विद द टॉर्न पिक्चर्स, और फुटबॉल की एक बुक है जिसकी सारी की सारी तस्वीरें उसमें फटी हुई हैं। आना लुक्ड एट द थिंग्स ऑन द टेबल, आना वो तमाम चीज़ें टेबल पर देखती है या देख रही होती है। What were they for? ये किस लिए थी? Anna looked at the things on the table. वो तमाम चीज़ें टेबल पर रख कर उन्हें देखती है और सोचती है, What were they for? ये किस लिए हैं? ये किस लिए रखी हैं? Why did Dave Sullivan keep them in this locked room? क्यों देव सैलेटन ने इन बेकार चीज़ों को एक लॉक वाले कमरे में छुपा के रखा हुआ है? सडनली आना जंप, अचानक ही आना उछल जाती है, यानी मतलब एक वो होता ना शॉक लगना या मतलब डर जाना। देर वॉज अ नॉइस बिहाइंड हर, वो उस उछलती इसलिए है, चौंकती इसलिए है कि पीछे से आवाज़ आती है। समवन वॉज स्टैंडिंग एट द डोर, कोई दरवाजे पर खड़ा था। ऑब्वियसली वो देव होगा। अगला चैप्टर इंशाल्लाह कल आपको अपलोड कर दूंगा, और कल ही कोशिश मेरी ये रहेगी कि जुम्मे से पहले, जुम्मे की नमाज़ से पहले पहले आपके दोनों और चैप्टर्स भी अपलोड कर दिए जाएँ। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय।